बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो सब दोस्त? ठीक ठाक हो? उम्मीद करता हूँ सब दोस्त ठीक ठाक होंगे अल्लाह पाक के रहम करम और फजल के साथ। मेरे प्यारे भाई, आज अल्हम्दुलिल्लाह से जुम्मे का दिन है, बहुत ही अच्छा और प्यारा दिन है। आज अल्हम्दुलिल्लाह से हम अच्छे दिन की शुरुआत जो कर रहे हैं हमारी गुड़िया के साथ कर रहे हैं। तो आज गुड़िया आप दोस्तों को अल्हम्दुलिल्लाह से बहुत ही अच्छी और ख़ूबसूरत लाट दिखाने वाली है। आज इसके अंदर आप दोस्तों को मैंने 8 बकरे और 8 बकरियाँ दिखाने हैं। टोटल जो है ना 16 जानवर दिखाने हैं। गुड़िया बाबा बोलो अस्सलाम वालेकुम। आँख अस्सलाम वालेकुम। आँख चाचू सब दोस्त ठीक ठाक हो? उठे वीडियो देख ना। तो मेरे प्यारे भाई, आज मज़े की बात ये, मैंने आज आपको इनकी खुराक के बारे में भी बताना है। आज हम इनको क्या खुराक डाल रहे हैं, क्योंकि अक्सर दोस्त अभी पूछ रहे हैं कि शायद भाई सर्दियाँ स्टार्ट होने वाली हैं, तो आप इनके हमें खुराक के बारे में लाजमी बताया करें। मेरे प्यारे भाई, ये 16 जानवर हैं। आप यकीन करें, मैंने 100 रुपये का कुतर लेके मकाई का तकरीबन वो, और इसके अंदर कुछ और जो चीज़ें मिलाई हैं वो भी मैं आपको दिखाता हूँ वो मैंने क्या दिखाई हैं। तो ये 16 जानवर जो भाई लेना चाहिए इंशाल्लाह से आज हमारी गुड़िया की तरफ से एक स्पेशल ऑफ़र होगी। गुड़िया बोलो, आज ऑफ़र दे रहे हैं, बोलो लाइक कैसे करना है बताओ। लाइक का बताओ ना, वरना चाचू नाराज़ हो जाएंगे। दसो बताओ ना, लाइक करें। अच्छा बाय बाय करो, चाचू को बाय बाय करो, फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। अच्छा दोस्तों आए, पहले मैं आपको इनकी ज़रा खुराक के बारे में बताता हूँ। भाई इसके अंदर जो मैंने अभी डाला है मकाई का कुतर डाल दिया, इसके अंदर थोड़ा थोड़ा आटा और थोड़ा सा मैंने चोकर मिक्स कर दिया है। तो ये पहले खा लेंगी, फिर भी हमारे पास थोड़ा सा एक्स्ट्रा चोकर हम ले लेते हैं, वो भी थोड़ा थोड़ा डालते रहते हैं। ये अल्हम्दुलिल्लाह से शौक़ से खाते हैं। बाकी जो जानवर खड़े हैं हमारे पास वो मैं आपको दिखा देता हूँ वो कितनी तादाद में। ये 16 जानवर, मैं यकीन करें दोस्तों 100 रुपये का ये कुतर 10 किलो मुझे मिला है। वैसे आप ज़्यादा डालना चाहें गंदम भी डाल सकते हैं, इनको खल भी डालना चाहें वो भी डाल सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह से आप दिखाता हूँ आपको ये कैसे माशाल्लाह से शौक़ से खाते हैं। तो ये अभी मैं अहमद को बोलता हूँ ये जानवर इधर लेके आता है, मैं इधर ये चोकर उठा लूँ। प्यारे भाई अभी 8 बकरे और अल्हम्दुलिल्लाह से 8 बकरियाँ जो हैं ये बहुत ही ज़बरदस्त और आउट क्लास चीज़ें। ये देखें अभी ये लाइन वार खड़ी हो जाएंगे अल्हम्दुलिल्लाह से, सारे के सारे तरतीब से आपको दिखाते हैं। और इन बकरियों का मैं आपको रेट वगैरह भी बताने वाला हूँ। जो भाई आप में से पहले रब्ता करेगा इंशाल्लाह से ये आपको मिल जाएंगी, फाइनल एंड फिक्स प्राइस भी देंगे मुनासिब रेट के साथ। और ये देखें खुराक देखें माशाल्लाह से बड़े शौक़ से और ख़ूबसूरत तरीके से सारे के सारे जानवर खाते हैं मेरे प्यारे भाई। टोटल जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह से दोस्तों इसके अंदर 8 बकरे। मज़े की बात ये 8 बकरियाँ, जो बकरियाँ वो कराशुदा हैं, जो बकरे हैं ना माशाल्लाह से वो आप कुर्बानी 2023 के लिए तैयार कर सकते हैं। रेट के हवाले से अगर बात की जाए, रेट बिल्कुल ही मुनासिब होगा, बिल्कुल ही मुनासिब। जो भाई हमें से पहले रब्ता करेगा इंशाल्लाह से ये आपको मिल जाएंगे। ये दोस्तों आप लोग चेक कर लें, 16 जानवर एक जगह पे हमने खड़े कर दिए हैं। इसके अंदर हम थोड़ा थोड़ा चोकर और भी डाल देंगे अल्हम्दुलिल्लाह से, ताकि ये शौक़ से खाएं। 100 रुपये का आपका ख़र्चा आता है डेली का। अगर ये आप लोग थोड़ी सी यानी कि कम खुराक डालते हैं, अगर मज़ीद अच्छी खुराक डालना चाहेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा 16 जानवरों का आपका 500 खर्चा आ जाएगा यार, ज़्यादा से ज़्यादा 400 रुपये। कोई ख़र्चा नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह से, मुनाफे का काम है। लेकिन बात यह है अल्हम्दुलिल्लाह से नीयत साफ़ होनी चाहिए आप दोस्तों की। कारोबार अल्हम्दुलिल्लाह से बड़ा ही अच्छा कारोबार है, बरकतों वाला काम है अल्हम्दुलिल्लाह से। हमारे नबी पाक ने भी ये बकरियां रखी थी। अगर आप ख़ुद नहीं ले सकते आप उस बंदे को लेकर दें जो चराई पर रखता हो अल्हम्दुलिल्लाह से, जो देहात में रहता हो, जो यानी कि मज़दूरी वाला बंदा हो। क्योंकि आजकल आपको पता है दिहाड़ीदार मज़दूर 500 रुपये दिहाड़ी लेते हैं मेरे प्यारे भाई, 600 रुपये, तो उससे कुछ भी नहीं इतना प्रॉफिट मिलता। आपको पता है घी ले क्या ले वो इस महंगाई के दौर में। अगर आप लोग अपना हाथ उनके ऊपर रख देंगे अल्हम्दुलिल्लाह से आपका भी बिज़नेस चलता रहेगा और उनका भी कारोबार चलता रहेगा। तो ये मेरे प्यारे भाई आप देखें बड़े शौक़ से खाती हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। मज़ीद भी थोड़े थोड़े जब ये नीचे वाले डंडल बच जाएंगे ना, वो हम मज़ीद थोड़ा सा एक्स्ट्रा यानी कि चोकर डाल देंगे। चोकर आपने दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा आधा किलो इसके अंदर चोकर डालना है। सुबह आप लोग वैसे इनको तूड़ी चोकर देना चाहिए, सुबह भी मकाई का कुतर डालने का तरीका ये है, अगर आपके पास मकाई है आप मकाई एक्स्ट्रा करके ले सकते हैं। अगर आपके पास अपनी मशीन है वो लेके थोड़ा सा पहले रख दें उसके अंदर, उसको रख के उसका जो पानी है वो यानी कि निम हो जाए, बिल्कुल गीली ना हो, सूख जाए। थोड़ी थोड़ी मकाई के जो डालने हैं ना वो आपने कुतर डालना है, डंडल नहीं डालना है। बड़ा जानवर तो डंडल वगैरह खा लेता है, लेकिन ये जो जानवर है ना अल्हम्दुलिल्लाह से बड़े खूबसूरत और प्यारे जानवर होते हैं। ये जो है ना मकाई का कुतर खाते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आज की हमारी वीडियो आप दोस्तों को पसंद आई होगी, तो लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करना। इंशाल्लाह से हम आपके लिए लेकर आएंगे मज़ीद अच्छे और न्यू जानवर मेरे प्यारे भाई। ये टोटल 8 बकरे और 8 बकरियाँ हैं। जो भाई लेना चाहे आप रब्ता करें इंशाल्लाह से ये शादेब गोट फार्म पर आपको मिल जाएंगे मेरे प्यारे भाई। और इनका जो रेट के हवाले से बात की जाए, फाइनल एंड फिक्स प्राइस 22,000 के हिसाब से, कमी पेशी नहीं होगी। जो भाई हमें से पहले रब्ता करेगा इंशाल्लाह से कार्गो की सर्विस हमारी पूरे पाकिस्तान में अवेलेबल है। अगर आप लोग आना चाहते हैं, लोकेशन हमारी डेरा गाजी खान है। थैंक यू मेरे प्यारे भाई, इंशाल्लाह से कोशिश करेंगे आप
लोगों को ये हमारी बातें पसंद आई होंगी तो आप व्हाट्सएप पर रब्ता करें। हम मज़ीद आपके लिए मज़ीद अच्छी अच्छी और न्यू वीडियो लेकर आते रहेंगे। थैंक यू प्यारे भाई, अल्लाह हाफिज़।